अस्सलामुअलैकुम। तो भाई आ चुका हूँ मैं आप लोग के लिए एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो भाई इस वीडियो का सीन कुछ ऐसा है कि भाई आप लोग के पास लो एक हेडफोन है और अगर आपके पास मतलब रेंज आपकी नहीं है अच्छे हेडफोन ख़रीदने की, तो मैं आपको ये दिखाऊंगा कि भाई आप लोग पबजी के अंदर कैसे अच्छी हेयर ले सकते हैं और उसी हेडफोन को कितने अच्छा यूज़ कर सकते हैं। तो भाई छोटा सा प्रोसीजर है यार, वीडियो पूरी देखना, पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड शेयर करना। तो शुरू करते हैं बिना किसी बात के। तो यार सबसे पहले आपको अपना पबजी ऑन कर लेना है। इस तरह से आपके पास पबजी ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद सिंपली आपको बैग लिखा हुआ है, बैग के ऊपर डबल टैप करना है एंड ये बैग हो जाएगा और F12 दबाना है, स्क्रीन फुल हो जाएगी और F9 प्रेस करना है। यहाँ आपको दिख जाएगा ब्राउज़र का आइकन ना, तो ब्राउज़र का आइकन पर हमें क्लिक करना है एंड आप चाहें तो स्क्रीन छोटी कर सकते हैं और यहाँ पर हमें सर्च करना है रेज वॉल्यूम APK लिखिएगा और ये फर्स्ट वाला लिंक है, इसके ऊपर क्लिक करिएगा एंड इसको यहाँ से डाउनलोड कर लिएगा। ये यहाँ पर ऊपर डाउनलोड जब हो जाए और उसके बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इंस्टॉल एंड डन। उसके बाद सीधा यहाँ से हम इसको कट कर देंगे और अपने वॉल्यूम में जाएंगे। ओके, और ये भी देखिएगा इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, आप लोग अपने हिसाब से रखिएगा। 5 आवाज़ भी इसकी बहुत होती है, आपको बहुत अच्छी खासी ये रहेगी। तो अपने हिसाब सेट कर दिएगा। तो भाई प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।